हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ सारे भाई ठीक होंगे। आज हम आपको दिखाने वाले हैं कि अगर आपके पास केटीएम बाइक है और उसका ब्रेक पेडल टूट जाता है तो किस तरीके से उसको जुगाड़ करके आप ठीक कर सकते हैं। चलिए आगे देखें वीडियो। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें वीडियो।